हेलो एवरीवन। तो कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से सब चीज़ें पढ़ रहे होंगे। इसके पहले की वीडियोस अगर आपको चाहिए है तो आप मेरे चैनल पे जाके उन वीडियोस को देख सकते हैं। चलिए, आज का हमारा टॉपिक है एल। आज हम एल का साउंड अच्छे से पढ़ेंगे और अच्छे से एल के साउंड की पहचान करेंगे। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। चलिए, तो आज का हमारा टॉपिक है एल। एल का साउंड क्या होगा? ल। व्हाट इज द साउंड ऑफ एल? एल, ल। एल, ल। मेरे साथ रिपीट करेंगे, एल, ल। चलिए फर्स्ट पिक्चर की तरफ चलेंगे। व्हाट इज दिस? दिस इज लोटस। व्हाट इज दिस? लोटस। एल, ल, लोटस। एल, ल,